यही वो जगह है जहां रावण का वध करने के बाद भगवान श्री राम ने तप किया था। तो चोपता से 3.5 किलोमीटर की हाइक के बाद हम पहुंचते हैं तुंगनाथ, विच इज द हाईएस्ट टेम्पल ऑफ लॉर्ड शिवा इन द वर्ल्ड। और यहाँ से 1 किलोमीटर की खड़ी चढ़ाई पर है चंद्रशिला पीक, जहां से हिमालयन माउंटेन रेंजेस का 360 डिग्री व्यू दिखता है। ऐसा माना जाता है कि त्रेता युग में रावण का वध करने के बाद ब्रह्म हत्या दोष से मुक्ति पाने के लिए भगवान श्री राम ने यहाँ तप किया था। इंटरेस्टिंग बात यह है कि चंद्रशिला से लगभग 1 किलोमीटर पहले रावण शिला है, जहां भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए रावण ने तप किया।